आज्ञा नमस्कार। आज देखंतु आज ग्रहण रे फूल गुड़िक ठाकुर पाखरे ता अल्प लगिला किंतु देखंतु किपरि भापरे नाली मंदार खूब फुटी। देखंतु नाली मंदार सब फुटी गछ गुड़िक पूरा भरपूर हो रही है। देखंतु नाली मंदार देखंतु नाली मंदार फूल एपटे देखंतु झिली मंदार फूल पुणी एपटे देखंतु आ गोटे मंदार देखंतु बहुत गुड़िए मंदार आज फुटी। अपराजिता फूल गोलाप गछरे गोलाप फूल बहुत गुड़े हो जाइथिला। गोलाप फूल एवं अल्प होइछि। ये मोर छोट बगीचा। देखंतु ये भी गोटे नाली मंदार गछ। लंका मंदार गछ आ गोटे मंदार फुटी। देखंतु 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 दुईटी मंदार होइछि। देखंतु ये गोटे थोपा टगर कढ़ सब होइछि। शीत दिन रे फुटु नथिला एबे बहुत गुड़िए कढ़ होइछि से फुटिबो। देखंतु टमाटर गछरे केमते टमाटर होइछि। देखंतु पाचिछि। सोरिष गछ देखंतु फूल फुटिथिला फल भी हो जाइछि। देखंतु सोरिष देखंतु टमाटर गछ सोरिष गछ देखंतु कखारु गछ गोटे लाल गोलाप गछ हैनी कढ़ हैनी। देखंतु कंद गछ ता भितर कंद खोला जीवो कंद होइछि ता भितर। देखंतु कंद नटा केमती माड़ीछि। अशोक गछ देखंतु अशोक गछ कढ़ होइछि। देखंतु अशोक गछ लटा कनियारी गछ। ये मोर छोट बागना। देखंतु ये देखंतु गुआ गछ मंदार गछ चंपा गछ काठ चंपा गछ ता पाखरे देखंतु मंदार थोपा मंदार। आज एते फूल पूजा हैनी तेणुक बहुत गुड़े फूल होइछि। देखंतु एपटे भी टमाटर फलिछि। छोट भृसंग गछ ये देखंतु आ गोटे मंदार गछरे केते फूल फुटी। देखंतु केते फूल ता पाखरे कन्यारी फूल। देखंतु देखंतु ये दुईटी मंदार गछ अरख धड़ा अरख धड़ा अरख गछ देखंतु मोर छोट बगीचा केमिति लागुची कमेंट द्वारा जणाइबे।
ଦେଖନ୍ତୁ ରକ୍ତଗେଣ୍ଡୁ ଗଛ। ମୋର ପ୍ରତ୍ୟେକ ଓଷାରେ ଗଛ ଗୁଡ଼ିକ ବହୁତ ସାହାଯ୍ୟ କରେ। ଦେଖନ୍ତୁ ଏ ଦେଖନ୍ତୁ ଲଙ୍କା ଗଛ, ଛୋଟ ଛୋଟ ଲଙ୍କା ଗଛ। ଦେଖନ୍ତୁ ମଲ୍ଲି ଗଛରେ ମଲ୍ଲି କଢ଼ ଆସିଗଲାଣି। ଦେଖନ୍ତୁ ମଲ୍ଲି ଗଛରେ ମଲ୍ଲି କଢ଼ ଆସିଗଲାଣି। ଅଶୋକ ଗଛ ଫୁଲ ଫୁଟିଛି। ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଧଳା ଟଗର, ଥୋପା ଟଗର। ଦେଖନ୍ତୁ ଓଲକୋବି। ସେପଟରେ ମକା ଗଛ ଦେଖନ୍ତୁ, ଦୁଇଟି ମକା ହେଇଛି। ଦେଖନ୍ତୁ ମକା ଗଛ ଦେଖନ୍ତୁ। ଇଏ ଗୋଟେ ମୋର ଗୋଟେ ଛୋଟ ଆମ୍ବ ଗଛ ଦେଖନ୍ତୁ, ଆମ୍ବ ଗଛ ଦେଖନ୍ତୁ। ନୂଆ ଘରେ ନୂଆ ଆମ୍ବ ଗଛ ମୁଁ ପୋତିଥିଲି ଏବଂ ଦେଖନ୍ତୁ କିଭଳି ଭାବରେ ପଡ଼ୁଛି। ଗୋଟେ ପିଜୁଳି ଗଛ ଦେଖନ୍ତୁ ବଡ଼ ହୋଇଗଲାଣି। ତା ପାଖରେ ସଜନା ଗଛ ଦେଖନ୍ତୁ। ମୋର ଛୋଟ ବଗିଚା ଦେଖନ୍ତୁ। ଆଜି ଏତିକି, ରହୁଛି, ନମସ୍କାର।